See, in the question x minus 1, x minus 6, x minus 8, it's given as 15. The sum we required is 15, right? So how to go for this, right? 5, 8 or 15, first I'm taking as 15. So the method one, right? First method, we know that first we have to draw a number line, right? In this number line, we know that the first one, this will be 0 at 1, this will be 0 at 6, this will be 0 at 8. Mark the numbers, right? This is 1, this is 6, this is 8, right? So, in between, what we are doing, just we are thinking for this part, right? More than 8. When x greater than equals to 8, when x is greater than equals to 8, we know obviously x minus 1 will be written as x minus 1 plus x minus 6 plus x minus 8 is equal to 15. Or this will be 3x minus 15 is equals to 15, or x is equal to 10. So this value x is equal to 10, obviously this value x is equal to 10 is lying in this interval. So x is equal to 10 is my one solution in this case, right? Now going for the second case, right? It's the first case, x greater than equal to 8. Second case, when we are saying x lies between 6 to 8. When x lying between 6 to 8, this interval, right, 6 to 8. When x lying between 6 to 8, we know, right, first two quantity, we can write as x minus 1, x minus 6, but the last quantity, x minus 8, will be written as 8 minus x. X minus 1, x minus 6, plus 8 minus x is equals to 15, right? So x will be canceling out from these two, right? This x minus 7 plus 8 is equal to 15, x is equal to 14. We are getting x is equal to 14, right? X is equal to 14, but x is lying between 6 to 8. So obviously both the things are not matching in this case. So we must discard this value. Ye value ko mujhe discard karna padega, right? Third case, when x is lying between 1 to 6, right? When x lying between 1 to 6, right? See, when x lying between 1 to 6, right? 1 to 6, right? When this x is in between 1 to 6, what we can do? X is lying between 1 to 6, then 100% we can go for, right, x minus 1 plus 6 minus x plus 8 minus x is equal to 15, right? So x will be canceling from these two, minus x, 8 plus 6, 14 minus 1, 13 is equal to 15, or x is equal to minus 2. But in this case, x is lying between 1 to 6. So we are not getting the answer in this one, right? See, every time you have to see, if we are taking the value x is lying between 1 to 6, then you are getting x is equal to minus 2, right? But we are fixing the boundary for x. We are saying x, you must lie between 1 to 6, but we are getting the answer x is equal to minus 2. That's not lying between 1 to 6. In the same manner, in this case, x was lying between 6 to 8, but I'm getting answer as 14. First, we said that x, you must lie between 6 to 8, but I'm getting x is equal to 14.
So this is this solution you are getting for x lying between 1 to 8, and you are saying x is equal to 14. It's going beyond that, so we can't take that value. And the fourth one, right? In the fourth case, when x is less than 1 minus x, 6 minus x, 8 minus x is equal to 15. So x is equal to 0, right? Minus 3x is equal to 0, in fact. So x is equal to, you are getting 0, right? So x is equal to 0, so x less than 1. In this case, we are saying x less than 1, right? X less than 1, and in this case, we are getting x is equal to 0. Means x is equal to 0 is the solution for this, right? And x is equal to 14 is also the solution for this. So only two solutions we are getting. One is 0 and other is 14. Whose doubt is this? Kiska doubt tha ye? Whose doubt is this? दो तीन लोगों ने पूछा था. Want to ask? Is it okay, everyone? Right? So two values coming. But see this thing, right? But what you can do with this question, right? It was given x minus one, x minus this was the question, right? This question, how you deal with this question? See. Right, this is the question. X minus 1, X minus 6, X minus 8. Right. So that this is a number line. Right. One value is 1, other is 6, and this is 8. Right. See, thoda sa na dhyan se, everyone. Now, be careful. What I'm saying, okay, the distance between this 1 to 8, the distance between 1 to 8 is 7. Ye alag se preserve karke rakha, right? Ye length mera pura 7 hai, right? And this length, is 5, right? So if anyone is standing in between, right? इसके बीच में एक किसी भी बंदे को मैंने खड़ा कर दिया, right? अगर मैंने इसे खड़ा कर दिया यहाँ पे, what I am saying कि ये इसके बीच में मूव करेगा, so यहाँ जहाँ पर भी होगा तो ये दोनों पॉइंट से इसकी डिस्टेंस जो होगी, that's always 7, वो 7 है. अब ये बंदा मूव करना शुरू कर रहा है अगर, right? ये मैं इसे मूव करवा रहा हूं अगर, राइट, इज मूविंग, राइट, ये इधर मूव कर रहा है या यहां मूव कर रहा है, राइट. अब अगर यहां पर ये बंदा है, राइट, ध्यान से समझना, राइट, अगर यहां पर ये है तो इतना श्योर है कि उस समय इसकी वैल्यू, जो दोनों पॉइंट हमारे पास गिवन है, 6 और ये दोनों पॉइंट मेरे पास गिवन है, इससे ये 7 था और 6 से इसकी डिस्टेंस जो है, वो 6 से जो इसकी डिस्टेंस है वो हो गई 0, राइट. 6 से डिस्टेंस 0 हो गई, मतलब साफ है कि अपने आप में ये जो भी यहाँ पर खड़ा है, सो ही इज नॉट एबल टू टेक ऑल द वैल्यूज, राइट. उस समय केवल 6 से डिस्टेंस इसकी 0 होगी, सो वी कैन से कि ये लाइक अपने आप में 6 से वैल्यू 0 दे रहा है, तो ये इसके बीच में मूव करेगा, तो हो सकता है ये 1 पर आ जाए. 1 पर अगर आ गया होता उस समय, 1 से 8 का डिस्टेंस तो वो 7 था, 7 रहेगा, लेकिन 1 से 6 का डिस्टेंस था 5, तो मैं अगर यहाँ पर 5 भी जोड़ गया तो मैं बोल रहा हूँ टोटल डिस्टेंस मेरे पास होगा 12. मीन्स अगर मैं यहाँ पर कोई भी वर्किंग करना चाह रहा हूँ इसके लिए, राइट, कोई भी वर्किंग करना चाह रहा हूँ, तो 100% मैं इस बात के लिए श्योर हूँ कि ये इसे जब मुझे यहाँ पर इन बिटवीन कहीं पर भी मुझे ले जाना है, राइट, 1 से 7 का बीच की डिस्टेंस फिक्स है, एंड ये जैसे जैसे मूव करेगा 1 से 6 के बीच में, वही इसका डिस्टेंस
मैक्सिमम या मिनिमम होगा। तो मैं बोलूंगा इसका मैक्सिमम डिस्टेंस तब होगा, राइट, मैक्सिमम तब होगा जब ये वन पर खड़ा हो गया हो, और जब ये सिक्स पर आके खड़ा हो गया होगा उस समय इसकी मिनिमम डिस्टेंस हो रही होगी, राइट। सो ये जैसे इसकी मूवमेंट होगी उसी पर मेरे को आंसर मिलना चाहिए, राइट, जो भी आंसर मेरे पास आ रहा हो। इज इट ओके? राइट, शायद आज काफी लोग होंगे जो एक दो मिनट का मैं टाइम लूंगा, आई गेस ये मॉडुलस फंक्शन चल रहा है, बहुत लोग शायद आज ज्वाइन किए होंगे, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा उनके लिए ये दिक्कत जाएगी, क्योंकि इसके पीछे में हम लोगों ने कम से कम चार क्लासेस पहले किए हुए हैं, उसके बाद हम यहाँ पे हैं, राइट। तो यू हैव टू टेक लाइक वो पूरे क्लासेस हमें फिर से करने होंगे, देन ओनली यू विल बी इनटू दैट ना। तो मैं अभी रिक्वेस्ट करूंगा कि ऑरेंज हाउस में हूँ, देखता हूँ ऑरेंज हाउस के सामने वाले बैचेज में कैसे अरेंज हो सकते हैं, यहाँ पर आई एम कंटिन्यूइंग विद दिस ओनली ना, लिखित ओके ना। सो अब ये मूवमेंट जो है, ये मूवमेंट मेरे बड़े काम का आ गया, राइट। ये अगर सिक्स पे है, राइट, वन से एट का डिस्टेंस फिक्स है, सिक्स पर अगर है तो इसकी वैल्यू एक्स माइनस सिक्स से जो डिस्टेंस है वो जीरो होगी। अब यहां से वो आगे बढ़ना शुरू किया, ये आगे बढ़ रहा है, ये आगे बढ़ रहा है, ये बढ़ते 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 मैक्सिमम कहां तक जा सकता है, यहां तक जा सकता है। मतलब इन बिटवीन में अगर इसे रहना है तो ये मैक्सिमम अंदर में अगर कहीं चाहिए तो वन पर खड़ा हो तभी इसकी डिस्टेंस होगी। ये वन से एट तक का डिस्टेंस सेवन है ही इसके पास, एंड वन से सिक्स के बीच का डिस्टेंस फाइव है, तो टोटल ये ट्वेल्व जा सकता है, बट मुझे जो इक्वेट करना है वो है 15। मतलब ये वर्केबल नहीं है, अंदर तो ये पॉइंट नहीं आ सकता, इसके लिए ये मैंने पूरी कहानी की। इज इट ओके एवरीवन? इज इट ओके? समझ आई ये बात? पहले ये समझना बड़े जरूरी है आपको कि आपके पॉइंट कहाँ आ सकते हैं, राइट। इसलिए मैंने वहां पर अंदर उस पॉइंट को नहीं लिखे, मैंने उस पॉइंट को बाहर लेने की कोशिश की है, मैं उसे बाहर बुलाया हूँ, राइट। राइट नाउ अब ये पॉइंट को बाहर बुलाने पर क्या होगा, राइट, थोड़ा सा आप सोचो, उसके बाद मैं बताता हूँ। टेक योर टाइम, दो मिनट का समय आपके लिए। ओके ठीक, मैंने अपने हेल्प के लिए एक बंदे को बुलाया यार कि मुझे को थोड़ा हेल्प करे, राइट। सो आई गेस यू नो दिस मैन, राइट, वेरी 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 पावरफुल मैन। ये मैंने बुलाया इसे, मैं बोला कि सिक्स के आगे इसे इस तरफ ले जाता हूँ, राइट, आगे, या फिर इसे मैं बोलता हूँ वन के पीछे आप जहां जा सकते हो वहां पर जाओ, वन के पीछे कहां जा सकते हो, राइट। इन बोथ वे वी हैव टू सी। मैंने कहा चलो भाई आ जाओ इधर, राइट। तो व्हाट ही इज सेइंग, ही इज सेइंग कि ओके मैं यहां तो आ जाऊंगा बट यू हैव टू पे समथिंग। क्या पे करना है देखते हैं। इन बिटवीन को हमने हटाया, राइट, पोपाय को हमने सामने लाया ना, स्पिनिच खिलाता हूँ, काम करवाता हूँ, देखते हैं कैसे, राइट। तो मैंने कहा कि ये डिस्टेंस जो है एट से लेके, राइट, ये डिस्टेंस जो मेरे को मिल रहा है बिटवीन
एट एंड पोपॉय। पोपॉय से लेके ये नाम दिया मैंने एल, राइट। यहां पर ध्यान से देखें, ये जो डिस्टेंस मेरे पास है ये डिस्टेंस है टू, राइट। एंड वन से सिक्स तक का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस मेरे पास है फाइव, राइट। या फिर मैं सीधा बोल सकता हूं कि वन से लेके एट तक का जो डिस्टेंस मेरे पास है वो डिस्टेंस है सेवन। इतनी इंफॉर्मेशन मेरे पास सामने सामने है, राइट। ये पपॉय है, वही मेरा पपॉय जो है वो एक्स है, राइट। यही पपॉय मेरा एक्स है, इसी को मेरे को आगे ले जाना है या पीछे ले जाना है, राइट। एल जैसे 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 वो या तो आगे जाएगा या पीछे जाएगा, जहां भी जा रहा वो मूव कर रहा, राइट। ना मेरा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि पपॉय जो है वन से जो डिस्टेंस पपॉय की है वो मुझे लिखना है। वन से डिस्टेंस आने के लिए व्हाट आई एम सेइंग कि यहां पर उसकी डिस्टेंस है एल, और एट से यहां तक के बीच की जो डिस्टेंस उसके पास आ रही है, राइट, ये दोनों बीच की डिस्टेंस आ रही है वो सेवन आ रही है। तो टोटल डिस्टेंस जो होगी पपॉय की वो होगी एल प्लस सेवन प्लस, राइट। सेकेंड केस, जब ये सिक्स से डिस्टेंस अपना लेगा तो पपॉय ने बोला कि भैया सिक्स से डिस्टेंस मेरे को लेने हैं, इट्स वेरी गुड। ना सिक्स से अगर डिस्टेंस लेने हैं तो ये दोनों के बीच का डिस्टेंस टू है एंड आई एम एट एक्स, राइट, आई एम एट एक्स। सो मेरी डिस्टेंस जो होगी वो एल प्लस टू है, तो माई डिस्टेंस विद दिस विल बी एल प्लस टू, राइट। सिमिलरली वन से डिस्टेंस मैंने ले लिया, सिक्स से डिस्टेंस ले लिया, अब एट से जो डिस्टेंस मुझे लेना है दिस इज नथिंग बट एल ओनली, राइट। और ये तीनों का सम मेरे पास है 15, राइट। सो 3L इज इक्वल टू 9, 6 L इज इक्वल टू 2, राइट। मेरे को L की वैल्यू बड़े प्यार से सुंदर सा एक वैल्यू आ गया एंड दस L इज इक्वल टू 2, राइट। मतलब पपॉय जो है यहां पर जो अभी तक खड़ा था वो उसकी डिस्टेंस जो थी वो आगे नहीं जा रहा, वो पीछे की तरफ है एंड ही इज एट टू ओनली, थोड़ा और पीछे ही होगा, कुछ टू पर ही खड़ा है, राइट। अब ये टू डिस्टेंस पर जैसे खड़ा है, किससे, एट से, एट से, ये टू डिस्टेंस पर, अगर एट से, एट यहां पर है, यहां रहता, राइट। अब इसे एट से टू डिस्टेंस में ले जा रहा हूं आगे, तो कहां पर गया होगा, ये टेन पर गया होगा, राइट। He is at 10, राइट। लेकिन यही काम इसका लेफ्ट साइड से जब हो रहा हो तब क्या होगा, राइट। तो फर्स्ट आंसर तो आपके पास आ गया जो 10 आया। इज इट ओके टू एवरीवन, ये क्या सभी को समझ में आया, कंसेप्ट क्लियर है, वेरी गुड चिन्मय। एनीवन एल्स, किसी को कंफ्यूजन रहा हो, अभी क्लियर है, वेरी गुड वैष्णवी, अनुष्का वेरी गुड, राइट। सो अब ये पूरी कहानी जो रही इसी को मेरे को फिर से वर्किंग जो करनी पड़ेगी, तो उसके लिए ऑब्वियसली आई गेस थोड़ा हेल्प लें। राइट, तो जब बचपन की यादें आपकी होगी पूरी, अगर याद हो तो इसके साथ में एक और करेक्टर था, ब्रूटस, हाँ। लेकिन ट्राई करना, देखना, मैं तो देख एकदम अलग ही तरीके से पूरा कुछ बता रहा हूं, राइट। अब ब्रूटस भी यहां पर, ब्रूटस आया तो वो तो पपॉय को देख के भागेगा, राइट। अब ये यहां से भागना चाह रहा है, राइट। ये ब्रूटस को भी मैंने कहा कि ये कोई L1 डिस्टेंस पर है, राइट।
अब वन से अगर ये L1 जो लेफ्ट मोस्ट पॉइंट था उससे L1 डिस्टेंस पर है तो क्या क्या रहा होगा ये देखता हूं। मुझे चाहिए क्या, x माइनस 10, ये L1 हो गया राइट ठीक है। उसके बाद 6 से यहां से ब्रूटस का डिस्टेंस, ये पॉइंट से ब्रूटस का डिस्टेंस राइट, ये पॉइंट से जो डिस्टेंस रहा होगा ये L1 है और ये 5 है तो ये रहेगा L1 प्लस 5 राइट प्लस राइट। अब ब्रूटस का डिस्टेंस मेरे को चाहिए 8 से, वो है L1 प्लस 7 राइट, जो हम लोगों ने पहले निकाला था एंड अभी निकाला है राइट, एंड दिस इज इक्वल टू 15। तो 3L1 इज इक्वल टू 15 माइनस 9 इज 6, तो L1 इज इक्वल टू 2 ओनली, सॉरी इट्स 3 ओनली ना, राइट इट्स 3, तो दिस इज 1। अब ये ब्रूटस जो है वो बेचारा भागने की कोशिश तो कर रहा है, अब ये डिस्टेंस 1 पर था, 1 से ये 1 पर रहता तो उस समय तो हमने देख लिया था उतना डिस्टेंस ही नहीं होगा। अब यहां से वो भागने की कोशिश कर रहा और यहां से 1 डिस्टेंस पीछे आएगा। अब यहां से जब वो 1 डिस्टेंस पीछे आया होगा तो दिस इज नथिंग बट एट 0, ये जहां रहा होगा वो 0 पॉइंट होगा राइट, जहां पर इसको आपने पकड़ के रखा। इज इट आई गेस सभी को क्लियर होना चाहिए। ठीक है, ये आपकी, थैंक यू। मैंने कुछ एक अपनी स्टोरी बनानी चाहिए कि दिस इज द स्टोरी राइट, यू विल एंजॉय दिस राइट। इसी क्वेश्चन को दो और हमने इसी पे दिए थे, 5, 8 और क्या था, 3 जो हमारे पास थे, एक तो हमारे पास था 15, सेकंड इसी क्वेश्चन में था x माइनस 1 प्लस x माइनस 6 प्लस x माइनस 8 इज इक्वल टू 8। नव्या वेरी गुड, थैंक यू। चलो ये एक बार आप ट्राई करके देखो, तो थोड़ा सा आप लोगों को चाहिएगा कैरेक्टर में भेजूं। चल रक्षित मैं दिया, टॉम एंड जेरी, वैसे मैं टॉम एंड जेरी नहीं कुछ और सोच के रखा था, सरप्राइज है नेक्स्ट वाला। You can write it down, अपने अपने करेक्टर आप लिख सकते हो। अस्मी वेरी गुड, सिंचन के छोड़ के कुछ भी बोल देना ध्रुव, सिंचन नहीं। वन सिक्स एट, वन सिक्स एट, और ये मेरे को डिस्टेंस चाहिए
in between. हाँ डोरेमन, डोरेमन चलेगा ना. लुक सी इफ ही इज इन बिटवीन राइट, मैं इसे लेफ्ट में रखता हूं, मैं इसे अभी अलग बैठाता हूं ना राइट. इफ ही इज एट सिक्स, मान लेता हूं ये सिक्स पर ही खड़ा है राइट. अगर ये सिक्स पर ही खड़ा होता वाइल्ड ना, तो पपॉय एज इट एट सिक्स ना, सिक्स इज द फिक्स पॉइंट वेयर ही इज राइट. When he is at 6, so this x is equal to 6 will be there, right? X is equal to 6 मैं लूँगा, तो this will be 0, and ये दोनों के बीच का जो distance है, वही मेरा answer होना चाहिए, that's 7, but मुझे चाहिए 8, right? It means कि ये थोड़ा सा आगे जाए, right? या थोड़ा सा पीछे आए, right? या थोड़ा सा पीछे आ जाए, तो दोनों केस में I definitely will get the answer, right? तो चलो देखते हैं. राइट ये मेरा लेंथ एल है राइट. पपॉय जहां पर खड़ा है वो सिक्स से लेंथ एल है राइट. लेकिन एक चीज मेरे लिए सबसे अच्छी बात पपॉय ने करके क्या रखी हुई है कि मैं कहीं भी जाऊं, पपॉय कहीं भी रहे, यहां से लेके यहां तक की जो डिस्टेंस है वो तो हमेशा और हमेशा 7 ही होगी राइट. अब वो जो भी डिस्टेंस ये होगा, ये डिस्टेंस जो हो रहा है ये केवल और केवल इन बिटवीन ये वाली जो डिस्टेंस है उसी की बात हो रही है, उसके अलावा तो वो तो 7 ही है. 1 से 8 के बीच में अगर वो कहीं भी आ रहा है तो दैट वैल्यू मस्ट बी, मतलब इन दोनों का सम तो मेरे को हमेशा 7 दे ही रहा है राइट. एंड उसके अलावा जो एल है यही लेंथ है मेरे पास, तो 7 प्लस एल इज इक्वल्स टू 8, तो एल की वैल्यू हो गई 1 राइट. आप उधर जाओ या इस तरफ जाओ, दोनों ही केस में आपको मिल रहे हैं. इज इट ओके गेटिंग दिस? सी अगर पपा यहां पर है राइट, यहां से ही इज गोइंग, ये सिक्स पर ही होता अगर राइट, सिक्स पर होता तो व्हाट आई एम सेइंग कि x इज इक्वल टू 6 पर दिस विल बी 0 राइट. लेकिन अगर वो 6 से थोड़ा पीछे आए या आगे जाए, मींस अगर ये 6 पर है या कहीं भी इन बिटवीन है, एक बात मेरे लिए कंफर्म है कि जो डिस्टेंस 7 है वो हमेशा फिक्स है 1 से 8 के ना. पपॉय जहां पर भी खड़ा होगा 7 से 8 से और 1 से जो डिस्टेंस मैं ले रहा हूँ वो तो 8 फिक्स है मेरा. मतलब अब पपॉय को ही आगे या पीछे जाने हैं, तो अगर वो 6 से पीछे आ रहा है और मैंने कहा कि लेट एल डिस्टेंस वो पीछे आया है, अगर वो एल डिस्टेंस 6 से पीछे आया है राइट राइट, अगर वो एल डिस्टेंस पीछे आया है तो वो 7, तो इन दोनों का बीच के डिस्टेंस जो है वो मेरे पास 7 फिक्स है, किन दोनों के बीच का डिस्टेंस 1 और 8 के बीच का डिस्टेंस तो फिक्स है. L से जो डिस्टेंस, सॉरी 6 से जो डिस्टेंस है वही उसे देना है, दैट्स L ओनली. तो मैंने लिखा ये पूरा सिस्टम इज नथिंग बट 7 प्लस L इज इक्वल टू 8, मतलब L की वैल्यू मेरे पास आ गई 1 राइट. L की वैल्यू 1 आने का मतलब है या ये इन बिटवीन पपॉय या तो आगे रहे या पीछे रहे, दोनों ही केस में हो सकता है राइट. अगर मैं 5 पर जा रहा हूं तब भी, और अगर 7 पर जा रहा हूं तब भी, तो वेरी इनोवेटिव एंड बड़े आराम से आप किसी भी आंसर तक पहुंच सकते हो, थोड़ा सा पेशेंस की बात है. इज इट ओके एवरीवन? यार समवन, कोई एडमिन है यार यहाँ पे, तो प्लीज चेंज योर नेम.
ओके नाउ अब ये कहानी में हम लोगों ने ये देखा कि कैसे भी क्वेश्चन होंगे यू आर एबल टू डू दैट ना, इतनी बड़ी बात होगी नहीं, आसानी से हम लोग दोनों तरफ जा सकते हैं एंड आई गेस यू बी एबल टू. नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन था इसी में मैंने दिया था x माइनस वन x माइनस सिक्स x माइनस एट x माइनस वन x माइनस सिक्स x माइनस एट इज इक्वल्स टू व्हाट दैट एट राइट ये डिस्टेंस. वेरी गुड आयुष वेरी गुड. सो अब यहां पर के लिए मेरे को थोड़े और आसान हो जाएंगे काम. कैसे आसान हो जाएंगे ये देखो, ये मेरी वर्किंग, ये मेरी वर्किंग, ये हो गया वन, ये हो गया सिक्स, ये हो गया एट राइट. थोड़ा हेल्प लें. ब्रूटस को लेके आया मैं. अब ये जो है ब्रूटस को मैं इन बिटवीन कहीं पर भी मैं वन से सिक्स, क्योंकि नंबर मेरे पास है, अब एट की जगह पर मेरा फाइव आ गया राइट. अब वो फाइव नंबर पर हमें क्या करना होगा ये देखना राइट, इज इक्वल टू फाइव. अगर ब्रूटस यहाँ पर बोला मैं तो यहीं रहूंगा, इसके बाहर जाऊंगा तो पिटाई खानी है राइट, तो इसी के बीच में कहीं ना कहीं मैं रहूंगा राइट. अगर वो इसके बीच में जाता है, मान लो वो सिक्स पर है, अगर वो सिक्स पर भी खड़ा है तो ये जो मेरे पास गिवन गिवन इक्वेशन है उस पर अगर ध्यान दो तो ये डिस्टेंस जीरो होगा एंड यहाँ और यहाँ को मिला के तो हमेशा सेवन मिनिमम होना ही होना है. मीन्स ही इज इन बिटवीन, अगर इन बिटवीन है तो उसकी मिनिमम वैल्यू तो सेवन आएगी ही आएगी राइट. अगर वो बाहर निकल के आ गया तो और ये डिस्टेंस बड़ा होगा, वो नंबर जो है मेरे पास 8, 14 से तो बड़ा ही जा रहा होगा एंड इस तरफ भी गया तब भी मेरे लिए वही कहानी. मतलब इसे अगर मिनिमम होना है तो अंदर ही होना पड़ेगा और मिनिमम मेरे को मिल रहा है जब ये सिक्स पर हो और वो वैल्यू भी मेरे को फाइव से ऊपर ही आ रही है, वो सेवन आ रही है. मतलब यहाँ साफ है कि मैं बोलूंगा नो सॉल्यूशन. इज इट ओके? ओके एवरीवन राइट. सो चलो, तो लास्ट हम लोग यहां पर कर रहे थे जिस पर वर्किंग हो रही थी उस पर बात करूं राइट. और किसी के कोई डाउट हो प्लीज आस्क. लिखित इट्स वेरी गुड बेटा, यू आर ट्राइंग ना. ये तीन आई गेस तीन क्लास हम लोगों ने कर लिया है, उसके बाद पे हम यहां पर हैं राइट. सो इट्स वेरी गुड कि इफ यू आर ट्राइंग फॉर दिस. It's very tough. इतना आसान नहीं है कहानी. Yes, itna clear, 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 everyone. Okay. Right. So, ये आपकी बारी, right? x माइनस वन का मॉड x माइनस टू का मॉड. इसके पहले ये क्वेश्चन आप करें. पहले है x माइनस वन x माइनस टू x माइनस सिक्स इज इन द मॉड इज इक्वल टू 10 राइट. टेक योर टाइम, दोनों क्वेश्चन हैं. मैं चाहूंगा फर्स्ट क्वेश्चन आप पहले करें, सेकंड पर हम लोग बाद में आते हैं. डू इट फर्स्ट क्वेश्चन, कितना फास्ट कर सकते हो ये देखता. We want to ask.
Yes, very good, very good, very good. Yes, लिखित, डोंट वरी बेटा ना, मैं अलग से तेरा ये कर देता हूँ ना, डोंट वरी. एक्स माइनस वन, एक्स माइनस टू, एक्स माइनस सिक्स, वन टू एंड सिक्स इज इक्वल टू 10. वन टू एंड सिक्स, एक्स माइनस टू, एक्स माइनस सिक्स इज इक्वल टू 10, राइट? मेक अ नंबर लाइन. वन टू एंड सिक्स, वन टू एंड समवेयर देयर सिक्स, राइट? चलो लेके आते हैं पपाय को. कहाँ गया? हाँ है. अब पपाय इज इन बिटवीन की मैं बात करूं, राइट? इफ पपाय इज, ही इज इन बिटवीन, राइट? इनके बीच में है. अगर वो इनके बीच में होगा, लाइक बिटवीन वन टू सिक्स, सो ये पपाय कि डिस्टेंस टू से जो हो रही होगी दैट मस्ट बी जीरो, राइट? टू से जो डिस्टेंस हो रही होगी जीरो. वन से सिक्स से बीच की डिस्टेंस तो हमेशा फाइव है. सो पपॉय अगर इन बिटवीन कहीं पर भी ये मूव कर रहा है सिक्स टू वन के बीच में, राइट? ये डिस्टेंस फाइव तो मेरी फिक्स है. टू से डिस्टेंस इसकी जीरो है एंड सिक्स से डिस्टेंस इसकी फोर है. मीन्स ये मैक्सिमम जा सकता है यहाँ पर मूवमेंट करके. तो मैक्सिमम जब ये सिक्स पर हो जाए तभी इसको मैक्सिमम मिलेगा. एंड वो मैक्सिमम डिस्टेंस जो हो रहा होगा, जो वन से सिक्स के बीच की डिस्टेंस फाइव है एंड टू से सिक्स की डिस्टेंस फोर हो गई, मींस मैक्सिमम डिस्टेंस विल बी नाइन ओनली, राइट? तो थोड़ा आगे बढ़ना पड़ेगा पपॉय को, राइट? पपॉय बोला कि ओके भाई चलो आगे बढ़ाओ ना. नाउ तो अब ये जैसे डिस्टेंस उसने लिया तो उसे हमने अज्यूम किया कि वो एल है, राइट? इस समय इस तरफ से ये डिस्टेंस मेरा एल है, राइट? अब ये डिस्टेंस के साथ में ही हैज टू गो, राइट? अब इसे जाना है, राइट? एल डिस्टेंस पे यहां पर सिक्स से ये डिस्टेंस एल हो गया, राइट? टू से ये डिस्टेंस हो गया एल प्लस ये डिस्टेंस फोर है, ये डिस्टेंस वन है. तो टू से ये डिस्टेंस हो गया एल प्लस फोर एंड वन से ये डिस्टेंस हो गया एल प्लस फाइव, राइट? ये पूरी डिस्टेंस जो मेरे पास है वो है 10, राइट? तो थ्री एल की वैल्यू मेरे पास आ गई, एल इज इक्वल टू 1/3. राइट साइड में जो पपॉय यहां खड़ा है वो 1/3 डिस्टेंस पर है, मतलब 6 + 1/3. आई गेस एवरीवन इज गेटिंग दैट. वेरी गुड, ब्यूटीफुल, बहुत अच्छा, राइट? अब ब्रूटस की बारी, राइट? ब्रूटस ने बोला कि भाई मेरे को तो यहां से भागना ही पड़ेगा, राइट? कैसे भागूं, कहां भागूं? तो उसने बोला कि मेरी डिस्टेंस को भी आप मान लो कि ये L1 है. अगर ये डिस्टेंस L1 है तो ब्रूटस की डिस्टेंस हो गई यहां से L1 + L1 + 1 + L1 + 1 से 5 इज इक्वल्स टू टोटल इज 10, राइट? 3 L1 + 6 इज इक्वल टू 10. L1 इज इक्वल टू -4/3. L1 की डिस्टेंस आ गई -4/3 फ्रॉम 1. तो ब्रूटस जो है L1 से -4/3 डिस्टेंस पर है, इस तरफ भाग रहा है, राइट? लेफ्ट साइड पे भाग रहा है वो. अब -4/3, 1 - 4/3 इज इक्वल टू -1/3.
तो एक आंसर मेरा माइनस वन बाई थ्री है एंड द सेकेंड आंसर इज 10/3. इज इट ओके एवरीवन? राइट एवरीवन, क्लियर? सो ये कहानी हमारी रही जब हम लोगों को डिस्टेंस को एक दूसरे से, राइट? मेरे ख्याल से सेकंड क्वेश्चन अपनी बात के लिए रख लो यार, होमवर्क पे कर लेना प्लीज. हाँ, मैं क्योंकि चाहता हूं अब अगर परफेक्शन आप में आ ही गया है तो इस परफेक्शन को थोड़ा बढ़ाते हुए आप 20 पर जाओ और देखो चार नंबर अगर आपके पास गिवन है 1, 2, 6 and 10, यहां पर आप कैसे वर्क कर सकते हो. इट्स चैलेंज फॉर यू, राइट? एकदम पूरी तरह से आप पर चैलेंज है, सीधा थ्रो किया है आपके लिए. राइट, टेक योर टाइम, कुछ अच्छा सा दिमाग लगाओ जैसा हम लोगों ने किया, कुछ इनोवेट करो. राइट, आप चाहें तो बेसिक मेथड से जाएं, इट्स योर कॉल, बट आई नीड आंसर. स्टार्ट, योर टाइम स्टार्ट नाउ.
very good everyone, very good, good going, done, very good. कितना भी बड़ा हो क्वेश्चन में कोई बहुत फर्क नहीं पड़ना है, केवल एक बार थोड़ा सा दिमाग लगा के बनाते हो ना, फ्रेम करते हो क्वेश्चन के लिए 1, 2, 6, 10. चलो देखते हैं इसे भी, 1, 2, 6, 10, राइट, 1, 2, 6, 10 इज इक्वल टू 20, आई गेस यही कुछ था, राइट. So when I'm going in between this, right? 1, 2, 6, 10. 1, 2, 6, 10. ये डिस्टेंस मैंने रख ली, राइट. सो अब मेरे को है कि भाई कहीं ना कहीं चार जो डिस्टेंस मेरे पास गिवन है इनके लिए वर्क करवाना पड़ेगा, राइट. अब ये कैसे वर्क मैं करवाऊं कि अपने आप मेरे को काम यहाँ पर कर जाए, राइट. यहाँ तो बड़ा बहुत सारे डिस्टेंस एक साथ में आ गए हैं, राइट. अब मैंने ये बोला कि ठीक है यार, फिर उसे पपॉय को मैं लाता हूँ, पपॉय से थोड़ा काम करवाता हूँ. कैसे? मैं बोला कि पपॉय जब यहाँ पर है, राइट, इन बिटवीन ना, तो पहले 1 और 10 के लिए अगर मैं लेके चल रहा हूँ, 1 और 10 के लिए, तो पपॉय कहीं भी बीच में घूमेगा तो होगा क्या पपॉय के लिए? ये सबसे अच्छी बात क्या रहेगी कि वो डिस्टेंस 9 तो हमेशा है अगर वो 1 से 10 के बीच का डिस्टेंस ले रहा होगा तब, राइट. अब 2 से 6 के बीच का डिस्टेंस भी फिक्स रहता है अगर वो 2 से 6 के बीच, प्लीज एकदम ध्यान से ना, 2 से 6 के बीच में रहा तो वो भी 4 है, राइट. तो मैं अगर कहूं कि 2 से 6 के बीच में कहीं पर भी वो मूव कर रहा हो अगर, तो ये डिस्टेंस 9 है और ये डिस्टेंस 4 है, ये 13 तो हमेशा है आपके पास, राइट. बहुत से बहुत क्या हो सकता है, अगर वो राइट साइड पर गया तो राइट साइड पर जाने पर वो कहाँ चला जाएगा? मैक्सिमम जाके वो 10 पर चला जाएगा. तो 1 से 10 का बीच का डिस्टेंस 9 था और 6 से 10 का इन बिटवीन डिस्टेंस था 4, तो मेरे को मिला जुला के यहाँ पर क्या मिल पाएगा, राइट. तो 9 + 4 = 13 मेरे को मिल पाएगा. मतलब अगर ये इनके बीच में पपॉय को मैं 1 से 10, 2, 6 कहीं भी बीच इन बिटवीन में घुमा रहा हूँ, तो 100% ये डिस्टेंस जो होगी वो मैक्सिमम 13 तक जाएगी, उससे ऊपर नहीं जा रही. मतलब पपॉय को स्पिनिच खा के बाहर आना ही पड़ेगा, या तो राइट साइड पर जाएगा या लेफ्ट साइड पर जाएगा, राइट. ठीक है भाई. अब अगर वो राइट साइड पर गया, राइट, तो इन बिटवीन करते हुए अगर मैंने कहा कि चलो राइट साइड पर मैं ले जा रहा हूँ, और राइट साइड पर जो लेंथ है वो लेंथ में रखता हूँ फिर से अपना, ये लेंथ जो कि मैंने कहा L, राइट. अब ये L डिस्टेंस के साथ में यहां से ये इन बिटवीन डिस्टेंस जो है मेरे पास 4 है, ये डिस्टेंस जो मेरे पास है ये भी 4 है, ये डिस्टेंस जो मेरे पास है वो 1 है, राइट. अब ये डिस्टेंस को मैं एक एक करके काउंट करते जाता हूँ, राइट. ठीक, इन बिटवीन मेरे पास, राइट, देखता हूँ कहाँ तक मैं जा सकता हूँ, राइट. अब मैं पपॉय को लाना शुरू किया, राइट, इन सबसे जो डिस्टेंसेस हैं अंदर और बाहर दोनों की तरफ, राइट. तो मैंने कहा अगर वो यहाँ पर आ जाए पहला ना, 6 से 10 के बीच में है या उसके आगे चला जाए, दोनों दोनों तरफ मैं देखता हूँ कि क्या क्या पॉसिबल है, राइट. तो अगर मैं यहाँ पर ले रहा हूँ तो ध्यान देना क्या क्या डिस्टेंस सबके बीच में है, उसे ध्यान से देखना. मैं बोल रहा हूँ कि ये जब भी यहाँ पर रहेगा तो ये डिस्टेंस 1 से लेके 10 तक के बीच की डिस्टेंस है, दैट मस्ट बी ऑलवेज 9, वो 9 मेरा फिक्स है, राइट. अब अगर वो यहाँ पर है और मैक्सिमम ये 10 पर चला जा रहा है, ये डिस्टेंस 4 है, ये डिस्टेंस 4 है, तो वो चला गया 8, राइट. और अगर 6 से फिर से डिस्टेंस मेरे को लेने हैं, राइट, ये अगर मैंने 10 पर ही रखा हुआ है ना, तो ये यहाँ से 4 का डिस्टेंस है और 6 से 4 का डिस्टेंस, मतलब 10 पर मैंने इसे फिक्स कर दिया कि वो 10 पर है, तो ये डिस्टेंस मेरा 9 हो गया, राइट, बिटवीन 1 टू 10, राइट.
टू से लेके टेन तक के डिस्टेंस मेरे पास एट आ गए और ये वाले डिस्टेंस मेरे पास बस फोर आ गया, तो मतलब ये चला गया 21 पे। इज इट ओके? यहाँ पर अब इसी को मैं इस तरफ ले आता, उस समय क्या डिस्टेंस हो रहा था, तो ये डिस्टेंस तो पहले 9 है राइट, यहां से 6 तक की डिस्टेंस 5 हो गई, तो वो हो गया 9 प्लस 5 प्लस 1 राइट, ये चला गया 14 राइट। अगर मैं इसको 6 या 2 पर रख रहा हूं तो ऑब्वियसली इन बिटवीन जो डिस्टेंस मिनिमम की तरफ मैं चला जाऊंगा राइट। तो मैंने जैसे बोला कि इसे अगर मैं यहां से उठा के मैं 6 पर ही रख देता हूं, ये डिस्टेंस तो 9 है ही और यहां से यहां 4 हो जाएगा, तो 13 यहां तक डिस्टेंस होगा अगर ये इन बिटवीन 2 टू 6 और 1 टू 10 दोनों के इन बिटवीन पे है राइट। तो अब मेरे को कहां तक पहुंचना है, तो मेरे को पहुंचना है 20 तक राइट। तो लेफ्ट साइड से और राइट साइड से जो डिस्टेंस है वो जो यहां पर जा रही, तो मैंने कहा कि ये डिस्टेंस अगर मेरे पास एल है राइट, चलो अंदर मैं रख लेता हूं इसे कि ये डिस्टेंस जो मेरे पास आ रहा है वो एल है राइट। वो डिस्टेंस के लिए व्हाट वी कैन डू, यहां 10 था राइट, एल डिस्टेंस राइट। जैसे मैंने यहां पर रखा तो एक तो क्या क्या डिस्टेंस रहा होगा उसे सोचता हूं राइट। तो टोटल डिस्टेंस मेरे पास अगर 1 से 10 के बीच की डिस्टेंस जो रही होगी वो तो हमेशा और हमेशा ये फिक्स डिस्टेंस है, और वो डिस्टेंस क्या होगी, सॉरी ये जैसे 15 ना, वैसे काम करनी है बट फिर भी कैलकुलेशन वहां गलती राइट। थैंक यू सर राइट। अब ये जो पॉय जहां पर है वहां से अब डिस्टेंस की मैं बात कर रहा हूँ कि ये कहां तक जा सकता है राइट। तो अगर यहां पर है तो एक चीज तो कंफर्म है कि यहां से 1 से लेके 10 तक की डिस्टेंस जो होगी वो 9 होगी राइट। अब ये वाली जो डिस्टेंस है इसकी डिस्टेंस जो है यहां से जब आ रही है, तो अच्छा रहेगा कि अगर मैं राइट ये डिस्टेंस जो गिवन है मेरे पास उसे मैं L से ले लूं, फायदा क्या, सिक्स से लेने का फायदा क्या रहेगा, क्योंकि अगर ये एल डिस्टेंस है ये तो हमारा फिक्स है 9 है, ये डिस्टेंस भी मेरा 4 है, तो ये आएगा 4 प्लस एल, 2 से डिस्टेंस इसकी एंड 6 से डिस्टेंस इसकी आ गई एल राइट। तो हमारे पास टोटल डिस्टेंस जो आ गई एल एल नाइन फोर राइट। 2L प्लस 13 इज इक्वल टू मेरे पास आ रहा है 20 ठीक है। जो डिस्टेंस मेरे पास आ रहा है दिस इज इक्वल टू 20, सो इन बिटवीन ये चला गया 2L इज इक्वल टू 7, L इज इक्वल टू 7 बाई 2, तो 6 प्लस 7 बाई 2 21 बाई 2 राइट। तो मेरे पूरे आंसर पे अपने आप ये दिखाई दे रहा है कि ये 19 बाई 2 जो आ रहा है वो इन्हीं के बीच के डिस्टेंस पर आ रहा है, 10 से जस्ट पहले होगा राइट। सो वी कैन से कि ये जो पपॉय को मैंने यहां पर मूव करवाया था तो बिल्कुल सही डिसीजन था, वहां पर हमारे पास आ गया फर्स्ट। सेकंड, अब इसी को मैं इस तरफ ले आता हूं तब क्या हो रहा होगा राइट। यहां लाने का मतलब हो गया अगर मैंने इसे एल रखा होता राइट, तो एल फर्स्ट डिस्टेंस 1 से, फिर L प्लस 1, फिर L प्लस, एकदम बेसिक मैथमेटिक्स होने को जाएगा राइट, L प्लस 4 प्लस 1 राइट, फिर L प्लस 8 प्लस 1 9 राइट, एंड दैट मस्ट बी इक्वल टू 20। पहला ये डिस्टेंस यहां से रखा मैंने 1 से रखा राइट, फिर मैंने उसे ये डिस्टेंस रखी, फिर मैंने ये 6 से ये डिस्टेंस रखी, फिर मैंने ये डिस्टेंस 10 से रखी राइट। 4L प्लस 15 इज इक्वल टू 20,
एल की वैल्यू आ गई 5/4 समथिंग के, बच्चे कर लेना कैलकुलेशन, राइट 5/4 फ्रॉम 1 से 5/4 पीछे जाना है, -1/4 0.25, कैरेक्टर चेंज करूंगा आगे भी, ठीक है। सो आई गेस इतनी बड़ी क्वेश्चन में दिक्कत होनी नहीं चाहिए, राइट। और जैसे ये पूरा का पूरा स्प्रिंच खिलवा के आपने कर लिया, ऑब्वियस सी बात है पॉय को हम लोग ले आते हैं, राइट, मूव करने के लिए, भाई तू आगे वहां चला जा या इस तरफ जाना है, तो जहां जाना है यू कैन गो। इज इट ओके? ठीक है, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। ना तो आई गेस नेक्स्ट क्वेश्चन आप खुद से लिख के रख लो जो आपको आगे करने हैं। सोचता हूं कि बाद में आराम से आप कर लेना। 2, 4, 6, 8 पूरे में मॉड लगा हुआ है, दोनों तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। फर्स्ट वाले क्वेश्चन को बेसिक मेथड से करके दिखाऊं या सेकंड वाले को? बस केसेस लेते जाने बेटा, आगे बढ़ते जाओगे अपने आप, यू कैन कैंसल आउट द थिंग्स। चलेगा चलेगा, आप बेसिक से करो ना, एक ही बात है, दोनों एक ही तरीका है। आप ये कर रहे हो या वो कर रहे हो, दोनों एक ही तरीका है, जैसे भी आप जाना चाहो। कभी कभी इन क्वेश्चंस पे आपके लिए आसान हो जाता है, लाइक क्यों ये क्वेश्चन को करने के लिए आपके साथ आसान ये हो जाता है। चलो मैं थोड़ा सा आगे उधर बताने की जगह मैं यहीं आपको और क्लियर कर देता हूं। अगर मैं ये कह रहा हूं y इज इक्वल टू x माइनस 1 इज इन द मॉड प्लस x माइनस 2 इज इन द मॉड प्लस x माइनस 3 इज इन द मॉड, ये तीनों मॉड में मेरे पास गिवन है, ड्रॉ द ग्राफ, राइट। आपको ग्राफ बनाने हैं, ग्राफ ड्रॉ करना है, ग्राफ कैसे ड्रॉ किया जाए, राइट। तो आपके पास यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए तीन केसेस हैं आपके पास। क्या क्या केस है? 1, 2, 3, राइट। 3 के आगे एक बार अगर मैंने लिया तो ये आएगा 3x-6, जो फंक्शन मेरा आएगा y इज इक्वल टू, राइट। मैंने ये, हमने फर्स्ट फंक्शन यहां पर लिया, राइट। जल्दी से पूरे में फंक्शन निकालिए, तो क्या क्या फंक्शन आ रहा है, डू इट फास्ट, राइट। बिटवीन 1 to 2, 2 to 3 एंड ग्रेटर देन दैट, डन।
just you have to write down the function, right? When x is lying between x greater than 6, x lying between 2 to 3, right? What would be the function? Y is equal to x minus 1, x minus 2, 3 minus x. Cancel. 3, 3 cancel. So this will be y is equal to x only, right? When x is lying between 1 to 2, right? So just in this case, right, this will be x minus 1 minus x plus 2 plus 3 minus x. X, x cancel, 3 plus 2, 5 minus 1, 4 minus x. Right? Then x is less than 1. Right? X is less than 1. So what you are getting? Right? Y is equals to 6 minus 3x. One by one, you have to find the values, right? One by one, very easy way you can write down the values, right? Hope everyone is done with this. Sabhi ne likh liya hai, so main show karun. Yeah. Main time de raha hoon ta. Ye maine फंक्शन के इक्वेशंस लिख डाले, सभी लोग चेक कर लो, किसी को कहीं पर कुछ यू वांट टू आस्क एनीथिंग तो प्लीज आस्क, इट्स ओके. ओके एवरीवन, नाउ वी हैव टू ड्रॉ द ग्राफ ना. अब मेरे को यहां पर ग्राफ ड्रॉ करने हैं, क्या पॉसिबल होंगे ग्राफ ड्रॉ करने के लिए, राइट? राइट, एक ग्राफ मान लेता हूं, ये मेरे को ड्रॉ करने, ठीक है, देखता हूं. राइट, ये ओरिजिन है, राइट, 1 2 3 4 जो भी होंगे, राइट. यहां पर मैंने मार्क कर दिए, तो दिस लेट दिस इज 1 2, दिस इज 3, राइट. पहले 3 के आगे मुझे चाहिए 3x-6, तो एट 3 विल बी 9, 3, 1 2 3, मैं अज्यूम करता हूँ यहां पर है, और यहां से ये लाइन बन रही होगी, राइट. आप चाहो तो 2 पॉइंट रखने के बाद में यू कैन ड्रॉ द लाइन, राइट. 3 के ऊपर जो आपको नंबर चाहिए, 3 के ऊपर के लिए, राइट. 2 टू 3 के लिए व्हाट वी रिक्वायर्ड, y इज इक्वल टू x, राइट. 2 टू 3, तो x इज इक्वल टू 2, y इज इक्वल टू x, राइट. सो इन दैट केस विद द रेड वन, राइट, ये मैंने y इज इक्वल टू x बना दी. 1 टू x के लिए 4 minus x, at 1 it will be 3. Right? So, ye point se maine meet karwa diya. And iske baad ye chahiye 6 minus 3x. So, at 0 it will be 6. ग्राफ बनाना आसान हो इसके मैंने रूलर पर ही ये काम करना चाहा है. ये नंबर को अगर मैं चाहूं तो थोड़ा सा और ये पास. सो दिस इज योर ग्राफ, राइट. जस्ट अ मिनट, यू कैन सी नाउ, दिस इज द पॉइंट 3,0. This is the point.
not 0, 3, 3. Y is 3, x is equal to 2, y is 2, right? X is equal to 1, y is 3, x is equal to 0, y is 6. Yes, you can see, just a minute. Yeah, you can see both the same. Yes, Snigdha, you want to ask anything? Sir, can you please explain this again? I'm not getting this. Actually, I had some network problems, so I couldn't understand what you're teaching. Okay. Drew, you want to ask something? Drew? Sir, what's the problem? Okay. Pratinav? Pratinav? Sir, ye. क्या ये ग्राफ समझ में नहीं आया? क्या नहीं समझ में आया बेटा? ग्राफ सर, एक तो रहा था तो आपने समझ में ही नहीं आया मुझे कैसे किया, एक बार आप ही समझा देंगे? हाँ, अभी समझा देता हूँ. सी, थोड़ा सा बेसिक से समझाता हूँ, ध्यान से देखना ना. पहले एक बार ये देख लो सभी लोग, अगर कोई भी लाइन के इक्वेशन मेरे को ड्रॉ करने हो, राइट, कोई भी लाइन के इक्वेशन अगर मेरे को ड्रॉ करने हो, क्या कंसिडरेशन आपको रखने हैं और कैसे ड्रॉ करना है उसको समझना, राइट. मान लेता हूँ मेरे को एक लाइन का लाइन ड्रॉ करना है व्हेन एक्स लाइज बिटवीन 1 to 5, राइट, एंड लाइन इज वाई इज इक्वल टू एक्स प्लस 2 ओनली. कोई भी एक छोटा सा मैंने एग्जांपल के लिए ले लिया, राइट. मैं मार्किंग कर लूँ, आई डोंट नो कितनी अच्छी मार्किंग हो पाएगी, इसलिए मैंने इसे लिया हुआ है 1, 2, 3, 4, 5. सिमिलरली 1, 2, 3, 4, 5, राइट. ये 5 है, 4 है, 3 है, 2 है, 1, राइट. अब मेरे को लेकिन ग्राफ जो ड्रॉ करने हैं, ये बड़ा अच्छा गिवन है कि मेरे को 1 to 5 में ही ड्रॉ करने हैं, बट इसके आगे भी 6 भी होगा, 7 होगा, 8 होगा एंड कई और नंबर्स होंगे मेरे पास, बट मेरे को जो ड्रॉ करने हैं 1 to 5 के बीच में ड्रॉ करने, राइट. What I'm saying कि when I'll put x is equal to 1, right? याद करो आपने 10th में भी ये काम किया हुआ है, इस तरह से आपने values put किए हुए हैं, right? ये जो given है equation, इसमें याद करो इस तरह के जो equation होते थे, इसमें कैसे values हम लोग put करते थे, right? Y is equal to x plus 2, right? तो x की value अगर मैंने 1 रखी तो I'm getting 3. राइट. अब x की वैल्यू 2 आपने रखी होगी तो यू आर गेटिंग 4, राइट. मैं बोल रहा हूँ मेरे को काफी है, इतना 2 मिल जाना ही काफी है, इसके आगे मेरे को नहीं चाहिए, मैक्सिमम मेरे को 5 पर ही चाहिए, उससे बाहर मेरे को नहीं जाना है. 5 पर आई विल गेट 7 समथिंग, यहाँ जहाँ पर भी जा रहा होगा, राइट. सो ये 2 पॉइंट से मैं ये लाइन ड्रॉ करूँगा, क्योंकि बाय बेसिक डेफिनेशन याद करो, बेसिक डेफिनेशन हमें क्या बोलता है लाइन का, कि 2 फिक्स पॉइंट से अ यूनिक लाइन कैन पास, राइट. 2 पॉइंट अगर मेरे को मिल गए हैं तो मेरा जो लाइन होगा वो 100% एक यूनिक लाइन होगा, वैसा दूसरा लाइन नहीं हो सकता. कोई भी दूसरा लाइन वहां पर आ रहा है तो वो उसके साथ में को कॉन्करेंट होगा, उसी लाइन पर ही वो बन रहा होगा, राइट. सो दिस इज द लाइन, राइट. तो अगर मेरे को यहाँ पर एक एक करके जो वर्किंग करनी थी, मेरे को फर्स्ट थी y इज इक्वल टू 3x माइनस 6, तो मैंने कहा कि y को 3x माइनस 6 when x इज ग्रेटर देन 3, तो 3 के आगे के लिए मेरे को मार्क करने थे, राइट. y इज इक्वल टू 3x माइनस 6, अगर मैंने 3 रखा तो 9 माइनस 6 विल बी 3, ये पॉइंट मुझे मिल गया ना. एक और पॉइंट आप चाहिए तो 4 पर 5 पर कहीं पर भी एक और पॉइंट ले लिया, 2 पॉइंट लेते हुए मैंने ड्रॉ कर दिया लाइन इन बिटवीन. 2 से 3 के इन बिटवीन की बात करूं तो y इज इक्वल टू x, y इज इक्वल टू x पर एक 2, 2, दूसरा 3, 3 मैंने लाइन ड्रॉ कर दिया. सिमिलरली अब इस तरफ आता हूं, राइट. y इज इक्वल टू, जब मेरे पास y इज इक्वल टू 4 माइनस x है, व्हेन x इज लाइन बिटवीन 1 to 2, तो 1 to 2 के बीच में मैंने ये दोनों पॉइंट को देखा, ये दोनों में कॉमन था, ये अलग था, दोनों को ले लिया.
राइट। फिर उसके बाद y इक्वल टू 6 माइनस 3x, एक 1,3 था, दूसरा मैंने 0 पुट कर दिया और ये बना दिया। दो दो पॉइंट लिखते हुए मैंने पूरे जो इक्वेशन था उसको मैंने ड्रॉ कर लिया। ये कुछ ऐसा मेरे पास इक्वेशन आ गया। होप एवरीवन इज गेटिंग दिस। स्निग्धा, प्रतिनव, इज इट ओके? ओके, ठीक है। सो ये ग्राफ अगर ड्रॉ करना हो तो इट्स वेरी सिंपल, बट थोड़ा सा अच्छे से करोगे ना सुंदर सा अच्छा लगता है ना। तो दिस इज योर टर्न नाउ, राइट। आप लोगों की बारी होगी ग्राफ ड्रॉ करने। ग्राफ को रीड करना इज वेरी इंपॉर्टेंट ना। आजकल क्या बोला जाता है मालूम है? डेटा वर्ल्ड में इतने अधिक हैं कि वी आर नॉट एबल टू रीड इट। और जो भी उस डेटा को रीड करने जानता है उससे अच्छा वर्किंग किसी का हो ही नहीं सकता। अब इस ग्राफ को अगर आप ध्यान दो, क्या क्या आपको दिखाई दे रहे होंगे, क्या क्या रीड करना चाहिए आपको इस ग्राफ में, वो सोचे, राइट। चलिए कुछ चीजें मैं दिखाता हूं, इनको बाद में हम लोग और एक्सप्लेन करेंगे, बट कुछ चीजें हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर। अगर आप ध्यान से देखो इस ग्राफ में, इस ग्राफ की मिनिमम वैल्यू, वाई की जो मिनिमम वैल्यू मिल रही है वो 2 मिल रही है, राइट। एंड 2 के ऊपर की पूरी वैल्यूज वाई ले रहा है, मतलब इसके ऊपर कहीं भी आप मार्क कर दो हर जगह पर आपको वाई मिल रहा होगा। वाई की मिनिमम वैल्यू 2 होगी और मैक्सिमम वैल्यू इट कैन गो टू इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी जा रहा होगा, राइट। ये इनफाइनाइट तक जा रहा है ये पूरा का पूरा सिस्टम, राइट। मिनिमम वैल्यू ऑफ दिस ग्राफ विल बी 2 ना, वाई की वैल्यू, वाई देखना है एक्स नहीं देखना है, मतलब सेकेंड वाला जो होता है वो वाई होता है, फर्स्ट वाला जो होता है वो एक्स होता है। सो मिनिमम वैल्यू 2 है और ये आगे जाके इन्फिनाइट तक ग्राफ जा रही है। सो वी आर सेइंग दिस मिनिमम इज 2 एंड मैक्सिमम एट इन्फिनिटी, इज इट ओके, राइट। अगर ध्यान से देख पा रहे हो आप, थोड़े से ये सब टेक्निकल टर्म होंगे लेकिन अभी इतना के लिए ही काफी रखें। एक और क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ एक और ग्राफ बनाने के लिए। y इज इक्वल्स टू x माइनस 2 प्लस x माइनस 4 प्लस x माइनस 6 इज इन द मोड। ड्रॉ ग्राफ ऑफ दिस फंक्शन एंड ऑल्सो फाइंड मिनिमम वैल्यू ऑफ द फंक्शन। यस बेटा, मैं आर्यन पढ़ा भी दूंगा तुम्हें ना, नो वरी। मैं आज पता कर लूंगा कौन कौन है नहीं किए थे ना, मैं अलग से पढ़ा भी दूंगा, नो वरी ना। बट वेरी इंटरेस्टिंग ना आर्यन, ये चैप्टर बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। नंबर्स पर डिपेंड करेगा नमन कि सिमेट्रिक होगा या नहीं होगा, ये नंबर्स पर डिपेंड करेगा कैसा होगा। ड्रॉ द ग्राफ, ड्रॉ द ग्राफ,
Asmi, that's also required. Where this graph is, y is equal to 3x minus 4, y is equal to x, right? That interval is very much required, right? Okay, done. Very good. Minimum value सबके अलग अलग कैसे आ सकते हैं यार? Interval को हमेशा ख्याल रखो. Interval is very important. Okay, done everyone. अभी देखता हूँ. Let's go for this, right? See. 2, 4, 6. Six, greater than 6. Right, 3x minus 12. Right, when x greater than equals to 6. So, 1 minus 6 liya to 18 minus this 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ek point to mere ko yahan mil gaya, right? And 7 bhi le lun to 21, right? 6 per
18 माइनस 12 6 आ गई मेरे पास वैल्यू राइट। 7 पर अगर मैं लूं 721 माइनस 12 9 राइट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 राइट। ये दोनों को मैंने मीट कर दिया या आगे भी जा रहा हूं इट्स गोइंग बियॉन्ड दिस राइट। 4 to 6 right, second is when x is lying between 4 to 6 right, 4 to 6 right, so this will be this 6 minus x plus x minus 4 plus x minus 2, this is y, x x cancel, 6 cancel, so y is equal to x right, at 6 it's giving 6, at 4 1 2 3 4 it's giving 4 4 to 6 right. Now 2 to 4 x lies between 2 to 4 right, so this will be 6 minus x plus 4 minus x plus x minus 2, this is y, 10 minus 2, 8 minus x, right? So at 4, this will be 4. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है. At 2, this will be 6. 4, 5, 6. Right? And the last one, last phase of this, right? When you are saying at 2, this will be 12 minus x less than 12. This will be 12 minus 3x, right? At x is equal to 2, I guess थोड़ा सा दिख रहे होंगे बट ठीक चलेगा. इसे मैं दूसरा कलर कुछ कर दूं, right? X is equal to 12 minus 3x. At 2, it will be 6. At 0, it will be 12. तो मैं करता क्या हूँ? 1 पर अगर देखूँ तो this will be 9, right? तो 6, 7, 8, 9, right? ये दोनों को मैं meet करवा दूँ. कुछ ऐसा ये मेरे पास नंबर आ गया. दिस इज वन वैल्यू, सेकंड वैल्यू, थर्ड वैल्यू, जो नॉट्स बनते जा रहे हैं. ये सब नॉट भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है राइट. तो वाई की वैल्यू 1 2 3 4, यू आर गेटिंग 4, यू आर गेटिंग 4 राइट. मिनिमम वैल्यू इज 4 एंड ग्राफ इज समथिंग लाइक दिस. हाउ मेनी ऑफ यू गॉट द सेम ग्राफ और सेम टाइप ऑफ ग्राफ, प्लीज राइट डाउन. यस, अरे वाह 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 वाह, अरे it's very fast, it's fast like corona right, the spreading. मैं दे दूंगा क्वेश्चन, दे देता हूँ बाद में ना. रितेन very good, हरिप्रिया very good, सीता मानस very good, now I guess everyone right. So, ये एक कंसेप्ट रहा जिसपे ग्राफ यू कैन ड्रॉ एंड बहुत सारे ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो एंड बड़े प्यार से भी ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो राइट. सो दिस कुड बी द ग्राफ एंड राइट वर्किंग ओके. सो नेक्स्ट प्रॉपर्टीज ऑफ right, few basic properties, I guess everyone know this, like obviously this is a positive value, so minus mod x and mod is mod ab. मैंने दो quantity अपने साथ में रखी, mod ab, so this will be mod a mod b right, or it is in the division a by b का mod. मैं अलग अलग भी जब भी चाहूँ उसे लिख सकता हूँ right, mod function के लिए राइट. ये सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम होता है जो सबसे अधिक आपकी वर्किंग इसमें होगी. दिस कॉल्ड ट्रायंगल इनइक्वालिटीज. ट्रायंगल इनइक्वालिटी, ट्रायंगल तीन तरह से वर्क करते हैं, सम ऑफ द साइड, डिफरेंस ऑफ द साइड राइट. सम ऑफ द साइड एंड डिफरेंट ऑफ द साइड, ये तीन तरीके से वर्क करते हैं. यहाँ भी मॉड लगा दो तो थोड़ा सा आपके लिए आसान हो जाएगी काम, क्योंकि मुझे नहीं पता
कि कौन सा बड़ा है, बट ठीक है, पॉजिटिव तो हमेशा नेगेटिव से बड़ा ही होता है, राइट। ये तीन इनइक्वालिटीज मेरे पास गिवन है, सम ऑफ टू साइड ऑलवेज ग्रेटर देन और इक्वल टू द थर्ड साइड। इक्वलिटी साइन होती है जब ट्राइंगल कोलिनियर में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। तो ये इक्वलिटी साइन को यूज करने का बड़ा अच्छा तरीका होता है, राइट। क्या है ये, इसे समझाने के लिए वी हैव टू गो बैक टू आवर वर्क, जहाँ पर मैं ये वर्किंग कर सकूँ आपके लिए। Right, see, what is this? If the question is, I'm giving you the question as x minus 1 is in the mod plus x minus 6 is in the mod is equal to 5. Right, solve for x, take your time, your turn. Solve for x, do it fast. Yes, you are done. You have to like write down the sign also, right? Okay, done. See, right? देखते हैं क्या क्या रहा. Very good, Vinit. Very good, beta. See. Again, start with the basic. This is 1. This is 6. सभी मेथड देखता हूँ ना. फर्स्ट इज द बेसिक मेथड, डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स, राइट. फर्स्ट इज व्हेन एक्स इज ग्रेटर देन 6, राइट. व्हेन एक्स इज ग्रेटर देन 6, आई एम सेइंग ओके, दिस विल बी एक्स माइनस 1, एक्स माइनस 6 इज इक्वल टू 5, राइट. देन दिस इज x is equal to 6,
when I'm saying x greater than or equal to 6, I'm getting x is equal to 6. Means my first answer is x is equal to 6, right? Case second. Second case ki baat karein ab. When x is lying between 1 to 6, but this time 6 is not closed. 6 is open. X lying between 1 to 6, 6 is open. Right? So this will be x minus 1 plus 6 minus x is equal to 5. XX cancel out, so 5 is equal to 5. Yaad hoga, bahut baar maine ye statement aapko diya hai. Right? बहुत बार मैंने ये स्टेटमेंट आपको दिया है कि अगर ऐसा कुछ भी मेरे पास आ जाता है when we are saying 5 is equal to 5, right? अगर ऐसा कुछ मेरे पास आ जाता है जब दोनों नंबर दोनों तरफ से इक्वल आ रहे हो, 5 is equal to 5 आना, 5 is equal to 5 आना ये बोल रहा है कि दिस इज ऑलवेज ट्रू, राइट? इनफाइनाइट वैल्यू, जितने भी वैल्यूज हमने लिए हुए हैं जब भी ये सोचा हुआ है तब के लिए ये ट्रू है, राइट? ये बोनस है आपका, पूरी तरह से बोनस है कि यहाँ पर सब कुछ आपका ट्रू है। तो मेरे को कौन सी वैल्यू सेटिस्फाई कर गई, तो 1 टू 6 सेटिस्फाई कर गई, x इक्वल टू 6 भी सेटिस्फाई कर गई, राइट? नाउ अब थर्ड मेरे को केसेस क्या लेने हैं, व्हेन x इज लेस देन 1, x लेस देन 1 की बात करूं तो 1 माइनस x प्लस 6 माइनस x इज इक्वल टू 5, राइट? x इज इक्वल टू 1, बट आई एम सेइंग द क्वेश्चन इज सेइंग कि दिस मस्ट बी लेस देन 1 and now you are getting x is equal to 1. ये मेरे solution में नहीं है, यहाँ पर मुझे ऐसा कोई भी solution present नहीं होगा, right? Means पूरा मिला के मेरे पास जो answer आना चाहिए, that's 1 to 6 all close. This is the first method. Right? Second method पे आता हूँ, obviously. अगर first है तो second भी होगा. Right. Second method. Right. Second method पे x minus 1, x minus 6. Right. वन सिक्स, ये दो क्वांटिटी हैं जिस पर हम लोगों को वर्किंग करनी है, राइट? ये दोनों क्वांटिटी हैं जिन पर हम लोगों को वर्किंग करनी है, एंड ये वर्किंग भी ऐसी होनी चाहिए जहां पर विल बी एबल टू फाइंड आउट द वैल्यूज हमारे पास फाइंड हो सके, राइट? सो 1 to 6 के लिए वी नो दैट कि अगर मेरे को यहाँ पर सॉल्व करने हैं बिटवीन 1 to 6, राइट? एंड अब 1 to 6 पे मेरे को सॉल्व करने हैं तो थोड़ा सा एक केयरफुल मेरे को रहना पड़ेगा इस बात को लेके कि लाइक राइट कि अगर 3 केसेस हमें लेने होते हैं, ऑल द 3 केसेस की मैं बात करूं, अगर x ग्रेटर देन 1, ग्रेटर देन 6 जो भी मेरे पास है वर्किंग, राइट? तो अगर एक एक करके मैं आता हूं 1 to 6 के लिए पहले बार करता हूं, ठीक है? स्टार्ट करूं, राइट? बिटवीन 1 to 6, राइट? सो इफ आई एम सेइंग कि लाइक पापा इज देयर, राइट? अगर पापा मेरा है और वो ये मूव कर रहा है, राइट? कहां पर मूव कर सकता है वो सोचो, राइट? ही इज इन बिटवीन 1 to 6, राइट? अगर 1 से 6 के बीच में कहीं पर भी होगा तो हिज डिस्टेंस फ्रॉम 1 and 6 विल बी ऑलवेज 5, राइट? और मेरे क्वेश्चन में जो डिमांड है वो भी यही है, मतलब मैं बोल रहा हूँ पपॉय को कि यू कैन गो फ्रॉम इधर, यू कैन स्टैंड एट 1 और यू कैन स्टार्ट फ्रॉम 1 and go up to 6, धीरे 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 मूव करके 6 तक भी जा सकते हो, या 6 से धीरे धीरे मूव करते हुए यू कैन कम टू 1 ऑल्सो, राइट? तो इन बिटवीन में जहां पर भी मैं चाहूँ पपॉय को रख सकता हूँ एंड ऑलवेज विल गेट द आंसर 5,
means x lies between 1 to 6. I guess इतना बोलना मेरे लिए काफी होगा आंसर करने की जरूरत, मतलब ये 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 आंसर है मेरा, right? x lies between 1 to 6. राइट, आप जैसे आपको लगता हो वहां पर आप कर सकते हैं. दिस इज सेकंड, राइट. थर्ड, राइट, ध्यान से देखना. x माइनस वन इज इन द मॉड प्लस x माइनस सिक्स लिखूं या 6 माइनस x लिखूं फर्क नहीं पड़ता, ये है मॉड a प्लस मॉड b इज इक्वल टू मॉड ऑफ a प्लस b. राइट, mod a plus mod b is right, mod a plus mod b equals to r. हमारे पास we know that mod a plus mod b greater than equal to mod of a plus b. ये triangle की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हमेशा ख्याल रखना ये statement जो है केवल greater than होगा. sum of two side always greater than the third side होता है. अगर equality आप लगा रहे हो तो ये हमेशा confirm रहना, आप ये इक्वलिटी केवल तब के लिए लगता है जब ए बी कोलिनियर होंगे ओरिजिन के साथ में, राइट. जब ये ट्रायंगल नहीं बन रहा होगा, कोलिनियरिटी का केस होगा, देन ओनली वी हैव टू राइट इट डाउन दस, राइट. अगर आपके पास ये थ्योरी कभी भी आ जाती है मॉड ए प्लस मॉड बी इक्वल्स टू ए प्लस बी, राइट, अगर ऐसा कुछ भी आपके पास आता है, राइट, ये जो गिवन हमारे पास नंबर है mod a plus mod b greater than equal to, right? थोड़ा सा logical तरीके से अगर मैं समझ पाऊं तो ये कब true होगा, ये statement जो मैं बोल रहा हूं. यहां पर मेरे को given क्या है, mod a plus mod b greater than equal to mod of a plus b. अगर a b दोनों positive हैं तब तो ये positive रहेगा ही, अपने आप में work करेगा. a b दोनों negative हैं तब भी ये work करेगा, राइट. ए पॉजिटिव है बी नेगेटिव है तभी ये वर्क करेगा, मतलब ये हमेशा आपके पास वर्क करने के लिए है. सम ऑफ टू साइड मॉड को अलग अलग किया वो अलग से दूसरे से है, लेकिन इक्वलिटी साइन होने का क्या मतलब है, इक्वलिटी साइन होल्ड करने का मॉड ए प्लस मॉड बी इज इक्वल टू मॉड ऑफ ए प्लस बी, राइट. ध्यान से देखना इसे, मॉड ए प्लस मॉड बी इज इक्वल टू ए प्लस बी, ये कब ट्रू होगा. इसे ट्रू होने के लिए What I am proposing, मैं क्या बोल रहा हूं, अगर ये प्लस है ये भी पॉजिटिव है तो ए प्लस बी दोनों पॉजिटिव होगा तब तो एक केस होंगे, या ऐसा हो सकता है कि ये नेगेटिव हो ये भी नेगेटिव हो तो दोनों नेगेटिव नेगेटिव मेरा पॉजिटिव हो जाए, ये भी पॉसिबल है. लेकिन अगर क्या क्या केसेस हो सकते हैं उसमें, फर्स्ट हमने कहा कि दोनों पॉजिटिव हो, राइट, दोनों नंबर मेरे प्लस आ रहे हैं पॉजिटिव आ रहे हैं तब ऐड हो रहा होगा. सेकंड मैंने कहा कि दोनों नेगेटिव हो तब भी ये ऐड होके मॉड लगा के मेरे को पॉजिटिव दे देगा, राइट, ये भी नेगेटिव होके पॉजिटिव दे देगा, राइट. थर्ड मैंने जैसे इसमें कहा, आप बताओ एक नेगेटिव है दूसरा पॉजिटिव है, मतलब ए नेगेटिव है और बी पॉजिटिव है, अंदर में एक नेगेटिव है और दूसरा पॉजिटिव है, क्या मॉड में वही आंसर आने हैं आपके पास. फोर्थ केस में मैंने कहा कि ए पॉजिटिव है बट बी नेगेटिव है तो अंदर में ए प्लस बी जो है एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होगा तो क्या वो दोनों को ऐड करके जो नंबर आता है वही आएगा. मैं क्या बोल यहाँ पर और अच्छे से आपके लिए क्या बोल सकता हूँ कि ए को मैंने रख दिया 2 और बी को रख दिया माइनस 4, दोनों का मॉड लगाया दोनों का मॉड लगाया, ए को 2 बी को माइनस 4, क्या ये दोनों नंबर इक्वल होंगे. जो मैंने लास्ट का नंबर लिखा है क्या कभी ये इक्वल हो सकते हैं. अगर ये इक्वल नहीं हो सकते मतलब एक नंबर पॉजिटिव एक नंबर नेगेटिव मेरे को नहीं चलेगा, या तो दोनों नंबर पॉजिटिव हो जाए तब चल सकता है या दोनों नंबर नेगेटिव हो जाए. तो मॉड ए प्लस मॉड बी इज इक्वल टू मॉड ऑफ ए प्लस बी, ये क्वांटिटी अगर मेरे पास है, राइट, इसे हमें लिखना है. तो मेरे लिए सबसे आसान काम क्या होगा ये लिखने के लिए कि मेरे को ये मॉड ए प्लस मॉड बी इज इक्वल टू मॉड ऑफ ए प्लस बी लिखने का एक ही तरीका होगा, ए और बी दोनों के दोनों सेम साइन के होने चाहिए, राइट. ए और बी दोनों सेम साइन मतलब या तो ए पॉजिटिव हो जाए या
ए बी दोनों पॉजिटिव हो जाए या ए बी दोनों नेगेटिव हो जाए, मतलब मेरे पास जो गिवन स्टेटमेंट था हम लोगों ने जहाँ से ये लाया था, अगर क्वेश्चन को मैं देखूँ तो एक था मेरे पास x माइनस वन का मॉड और दूसरे को मैंने लिखा था 6 माइनस एक्स का मॉड इज इक्वल टू मॉड ऑफ x माइनस वन प्लस 6 माइनस एक्स, ये आया था। एक a x माइनस वन है, b x 6 माइनस एक्स है, ये ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होगा। नंबर लाइन आप जानते हो 1 एंड 6 एंड इसके बीच की वैल्यू है, तो x लाइज बिटवीन 1 टू 6, ये भी एक सॉल्यूशन होता है। दैट्स द थर्ड सॉल्यूशन जो यहाँ पर अभी आपको फर्स्ट टाइम है, शुरुआत में जो आपको टफ लग रहा है ये सबसे इजी होगा और सबसे अधिक आपको क्वेश्चन को सॉल्व करवाएगा। राइट, गो थ्रू दिस फिर से, इसमें कहीं भी कंफ्यूजन लग रहा होगा किसी को भी तो यू कैन आस्क, वी कैन डिस्कस ना। अभी इक्वलिटी के लिए केवल देखना, अभी ये वाले के लिए केवल आप देखना, केवल इक्वलिटी के लिए, इन इक्वलिटी के लिए फिर मैं अलग से दिखाऊंगा आपको, अभी ओनली फॉर इक्वलिटी। राइट, मॉड ए प्लस मॉड बी इज इक्वल टू मॉड ऑफ ए प्लस बी, ये ट्रू होने के लिए हमने ये रखा कि ये तभी ट्रू होगा जब ए इंटू बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो रहे, मीन्स दोनों का प्रोडक्ट पॉजिटिव हो। ओके, एक क्वेश्चन आपके लिए, आप ऑल थ्री मेथड से सॉल्व करने का कोशिश करेंगे क्योंकि इसमें अभी परफेक्शन आपको चाहिए। राइट, x माइनस टू का मॉड प्लस x माइनस सिक्स का मॉड इज इक्वल टू फोर, सॉल्व फॉर x। तीनों मेथड से आप कोशिश करें सॉल्व करने की, जहां दिक्कत होती है मैं डिस्कस करूंगा। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड एवरीवन। ध्रुव क्या कर रहा है बेटा, सिंपल क्वेश्चन को क्यों खराब कर रहा है, चेक कर एक बार। अथर्व, ब्रैकेट्स ब्रैकेट्स, यूज द ब्रैकेट, यूज द ब्रैकेट्स। नव्या वेरी गुड स्निग्धा,
all three methods. You have to use all three methods. कब क्या use होंगे अभी आपको नहीं समझ में आएगा, आगे जाके सब समझ में आएगा कब कहाँ use करने हैं. तीनों method के अपनी importance है. उदय वेरी गुड. ऑल थ्री ना उदय. वेरी गुड. तो मैं डायरेक्टली इसमें थर्ड मेथड पर आऊं. मैं बोल रहा हूं कि इसे अगर फोर में देखते हुए उसके लाइक आई हैव टू राइट इट डाउन. सो आई कैन राइट एक्स माइनस टू का मॉड प्लस सिक्स माइनस एक्स का मॉड इज इक्वल टू फोर. डन एवरीवन. Right, so this is x minus 2 ka mod plus 6 minus x ka mod is equals to x minus 2 plus 6 minus x ka mod. Right, so mod a plus mod b is equal to mod of a plus b. This is true only if a b greater than equal to 0, means x minus 2 into 6 minus x greater than equal to 0. So this is lying between 2 to 6, right? In between 2 to 6, right? So you are getting the answer as 2 to 6 both closed. Very good, very good everyone, very good. So ये मैंने एक हम लोगों ने फॉर्मूला देखा. ये फॉर्मूला मेरे पास था mod a plus mod b is equal to a plus b is in the mod if it is given. Then AB must be greater than equal to 0. This is the formula. Now it's your turn. अब आपकी बारी है formula बनाने की. You have to frame the formula now. Second, if I'm saying mod A plus mod B is equals to A minus B is in the mod, what we can say for this? क्या formula मैं बना सकता हूँ जब मैं बोल रहा हूँ कि any quantity is like that कि A B अगर मेरे पास है mod A plus mod B की value equal to a minus b ke mod ho jaye, what would be the value of a and b? A b ki value kya honi chahiye? Yes Patinav, explain please. You can unmute yourself or raise your hand. Dharmil, very good. Itans, very good. Udai, check karna. See. Not bad, not bad. This was done, but थोड़ा सा सिकता. वेरी गुड वेरी गुड. राइट राइट राइट. एक एक केस को हमेशा याद रखना. वेरी गुड एवरी वन इज कमिंग विथ वेरी गुड पॉइंट. ए बी लेस देन इक्वल्स टू जीरो, इक्वलिटी साइन भी वहां पर होगी क्योंकि जीरो को तो हमेशा वो सपोर्ट करेगा ही करेगा. ए या बी दोनों में कोई भी जीरो हो जाए तब भी है, ए बी दोनों जीरो हो जाए तब के लिए भी ये ट्रू है. थर्ड केस, mod a minus mod b all is in the mod is equal to a plus b is in the mod. And fourth case, aap sab log try kar lo baad mein answer dena. Chalo ek ek karke karte hain. Third case, I'm ready, right? This time everyone has to do, right? Everyone try this. Do it fast.
done AB less than equal to 0, right? Very good. AB is equal to 0 only. See, in this case, you can see ki like A minus B whole is in the mod, right? एक नेगेटिव हो रहा है बट फिर भी वो मॉड में है, राइट? नेगेटिव हो रहा है फिर भी वो मॉड में है एंड दिस इज ए प्लस बी इज इन द मॉड. अगर मैं ए को, अगर कभी दिक्कत होती है, यू आर नॉट एबल टू जस्ट थिंक अबाउट दिस, तो आप नंबर कुछ ले लो. एक को ले लिया 2, एक को ले लिया 4, राइट? दोनों पॉजिटिव ले लिया तो 2 प्लस 4, दिस इज कमिंग एज 2, दिस इज कमिंग एज 6. 2 इज इक्वल टू 6 इज नॉट पॉसिबल, राइट? ये कहीं ना कहीं बिल्कुल गलत स्टेटमेंट हमारे पास हो जाएगा. मीन्स ना पपाय का हेल्प लेते हैं थोड़ा, राइट? व्हाट पपाय इज सेइंग देयर, राइट? राइट, अगर ये थोड़ा सा ताकत दिलवाऊं यहाँ पर, राइट, स्पिनिच के साथ में, व्हाट ही इज डूइंग, राइट, व्हाट ही इज सेइंग, राइट, ही हैज टू गो. कैसे जाएगा ये? व्हेन आई एम सेइंग कि ए इज 2 एंड बी इज -4, राइट, दोनों इंडिविजुअली मॉड में है, बीच में माइनस साइन है, तो इट हैज टू बी 2. लेफ्ट साइड तो सही है, वो तो हमेशा 2 लेना है, बट राइट साइड में इट इज कमिंग एज 2, -2 इज इन द मॉड, राइट? सो नाउ आई कैन से कि ए बी मस्ट बी लेस देन इक्वल टू 0. राइट, लेस देन इक्वल टू 0. एंड द लास्ट वन फॉर यू दिस टाइम, be careful, mod a minus mod b is in the mod is equal to mod of a minus b. Mod a minus mod b is in the mod is equal to mod of a minus b. आदित्य, उदय, वेरी गुड. सिद्धि, जल्दी. ओके, लिखित, वेरी गुड. अरे लिखित, तू आंसर कैसे कर रहा है? वेरी गुड बेटा, लगता है तूने पपाया का स्पिनच खाया. वैष्णवी, वेरी गुड. नहीं नहीं वेरी गुड बेटा, इतने कम समय में इतने अच्छे से अंडरस्टैंड करना इज ऑलवेज वेरी गुड. धर्मिल, देख पॉजिटिव नेगेटिव की भी बात हो सकती है. ध्यान से, कुछ नंबर नहीं हो तो पुट करके देखो. यू कैन पुट द वैल्यूज, नॉट द इक्वल. ऑलवेज इक्वल तो हमेशा सेटिस्फाई करेगा ही करेगा. इक्वल के अलावा कुछ पुट करके देखो. एक पॉजिटिव, दूसरा नेगेटिव, दोनों पॉजिटिव, दोनों नेगेटिव. नमन, ऑल वैल्यूज, ना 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 ना. एक पॉजिटिव एक नेगेटिव ले लिया तो राइट साइड में ऐड हो जाएगा, इस तरफ सब्ट्रैक्ट हो जाएगा. मतलब ए बी दोनों तरफ से दोनों के साइन सेम होने चाहिए, या तो पॉजिटिव या तो नेगेटिव, राइट? बोथ हैविंग द सेम साइन. ठीक है, चलो जल्दी से रिवाइज करो. किसी को कुछ पूछना हो यू